तो हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इस कूलर के वाटर पंप को रिपेयर करने वाले हैं। जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। तो गाइस, इस वाटर पंप की ये मोटर है जो कि बिल्कुल एकदम टूट चुकी थी। इसके मैग्नेट, इसकी प्रोपेलर से भी अलग हो चुके थे। इसे मैंने फिर भी रिपेयर करा और अब ये काफ़ी दिनों से चल भी रही है। तो गाइस, मैंने उस मैग्नेट को फेविक्विक और मिट्टी की मदद से इसको चिपका दिया था और अब वर्क भी वो अच्छे से कर रही है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। गाइस, इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना।